हेलो, नमस्ते। मैं डॉक्टर अंजना आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ आज के इस योगा सेशन में। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है योगा टू क्योर साइनस की प्रॉब्लम, साइनस। तो आइए स्टार्ट करते हैं सेशन की ओम चैंटिंग के साथ। किसी भी सुख आसन में या ध्यानात्मक आसन में बैठ जाइए और सॉफ्टली आइज को क्लोज कर लीजिए। अपने दोनों हाथों की ज्ञान मुद्रा या ध्यान मुद्रा बना लीजिए और अपने दोनों हाथों को नीज के ऊपर रख लीजिए, बैकबोन को स्ट्रेट कर लीजिए, सॉफ्टली आइज को क्लोज कर लीजिए और लंबी गहरी सांस भरिए, डीप ब्रीथिंग कीजिए। इनहेल एंड एक्सेल। अपने मन को हर तरफ से हटाकर केवल अपनी सांसों पर लगाइए। चेक कीजिए कि आप किस तरह से इनहेल कर रहे हैं और किस तरह से एक्सेल कर रहे हैं। इस तरह से आप अपने मन को एकदम शांत कर लीजिए। मन में उठ रहे विचारों को भी एकदम शांत कर लीजिए। हार्ट बीट को नॉर्मल कर लीजिए। सांसों की रिक्वायरमेंट को कंप्लीट कर लीजिए। डीप ब्रीदिंग, इनहेल एंड एक्सेल। आइए स्टार्ट करते हैं ओम चैंटिंग 3 टाइम्स। ओ कुछ सेकंड तक आइज को क्लोज करके रखिए और अपने चारों ओर पॉजिटिव वाइब्रेशंस को फील कीजिए, महसूस कीजिए। पॉजिटिव एनर्जी को फील कीजिए, महसूस कीजिए। और इसके बाद अपनी दोनों हथेलियों को रब कर लीजिए और इन पॉजिटिव हथेलियों को अपनी आईज पर, फेस पर और जहाँ कहीं भी आपको कोई पेन है, परेशानी है, वहाँ पे टच करा लीजिए। और फिर अपनी हथेलियों को देखते हुए स्माइली फेस के साथ आईज को ओपन कर लीजिए। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो साइनस के ऊपर है। साइनस, साइनसाइटिस या पुराना नजला, जुकाम की प्रॉब्लम, एलर्जी की प्रॉब्लम, नाक की हड्डी बड़ी हुई होना, बार बार नाक का बंद होना, नाक में हमेशा इन्फेक्शन रहना, ब्लॉकेज रहना, ठीक से सांस ना आना, मुंह से सांस लेना, रात में सोने में परेशानी होना, तो ये प्रॉब्लम बहुत ही कॉमन है। और पूरे वर्ल्ड में बहुत सारे लोग इसी प्रॉब्लम से परेशान हैं, साइनस की प्रॉब्लम से परेशान है। और कई बार उनकी जो ये साइनस की प्रॉब्लम है वो क्रॉनिक साइनस में कन्वर्ट हो जाती है, क्योंकि बहुत टाइम से, बहुत सालों से ये प्रॉब्लम चली आती है और वो रेगुलर परेशान रहते हैं। और कई बार इस परेशानी से वो अपने नाक का ऑपरेशन कराते हैं और ये नाक का ऑपरेशन वो कई कई लोग काफी टाइम कराते हैं, यानी कि 2 बार 3 बार। तो कई बार नाक का कैंसर भी हो जाता है, नोज कैंसर भी हो जाता है। और कई बार हैवी डोज की जो टैबलेट्स लेते हैं तो उसकी वजह से भी बहुत सारे साइड इफेक्ट्स भी होते हैं। तो किस तरह से हम अपनी साइनस की प्रॉब्लम को, नजला जुकाम की प्रॉब्लम को, एलर्जी की प्रॉब्लम को किस तरह से योगा के थ्रू क्योर कर सकते हैं, आज मैं इसके बारे में आपको बताऊंगी।
तो सबसे पहले हम सेशन की शुरुआत करते हैं नाड़ी शोधन प्राणायाम से। आज मैं आपको बिल्कुल डिफरेंट तरीके से नाड़ी शोधन कराने जा रही हूँ, स्पेशली उन लोगों के लिए जिनको साइनस की प्रॉब्लम है, जिनकी नाक बंद रहती है, जुकाम बहुत रहता है, ब्लॉकेज रहता है, और स्पेशली ऐसे लोग सर्दियों में बहुत ही ज़्यादा परेशान रहते हैं, क्योंकि सर्दियों में हमेशा ये प्रॉब्लम बढ़ जाती है। तो आपको क्या करना है, अपनी राइट हैंड की इस तरह से प्रणव मुद्रा या नासिका मुद्रा बना लीजिए और अपनी बैकबोन को सीधा रखेंगे, और आपको अपने थंब के टिप से अपने राइट नोस्ट्रल को क्लोज करना है इस तरह से। और आपको 10 टाइम्स केवल अपनी लेफ्ट नोस्ट्रल से एक्सेल करना है, वैसे ही करना है जैसे हम कपालभाति करना है, 1 सेकेंड में एक बार, और अच्छे से क्लीन करना है 10 टाइम्स एक ही नोस्ट्रल से। इस तरह से देखिए, 1 2, और आपको अपने मुंह को बंद करके रखना है, लिप्स को क्लोज करके रखना है, 3 4 5। हर बार पेट अंदर और सांस बाहर, झटके के साथ, प्रेशर के साथ सांस बाहर आएगी, 6 7 8 9 10। तो इस तरह से हमने अभी अपने लेफ्ट नोस्ट्रल से एक्सेल किया है 10 टाइम्स। अब हम सेम इसी तरह से करेंगे अपनी राइट नोस्ट्रल से भी। तो अपनी लेफ्ट नोस्ट्रल को क्लोज कर लीजिए और लेफ्ट राइट से एक्सेल 10 टाइम्स इस तरह से, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। ओके, तो इस तरह से लेफ्ट नोस्ट्रल से 10 टाइम्स और राइट नोस्ट्रल से 10 टाइम्स, 10 टाइम्स इस तरह से करना है। इससे क्या होगा, जितना भी नोस्ट्रल्स में ब्लॉकेज है वो हट जाएगा, दोनों नोस्ट्रल से बराबर से सांस आने लगेगी, जो भी कुछ लिक्विड है नोस्ट्रल्स में, जो भी धूल मिट्टी के जो कण हैं वो भी बाहर निकल जाएंगे और आप अच्छे से सांस ले पाएंगे। तो इस तरह से आपको नाड़ी शोधन प्राणायाम करना है। ये प्राणायाम आप तब भी कर सकते हैं जब आपको बहुत ज़्यादा जुकाम है और आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही हो, नोज ब्लॉक है, तो आप इस तरह से नाड़ी शोधन प्राणायाम करने से आप अपनी नोज को ओपन कर सकते हैं, क्लियर कर सकते हैं और एकदम क्लीन कर सकते हैं। ओके, इसके बाद मैं आपको दिखाने जा रही हूँ, सबसे बेस्ट है कपालभाति प्राणायाम। जितना भी लंग्स में इंफेक्शन है, टॉक्सिन्स है, कफ है, बलगम है, उसको दूर करने के लिए, जो भी इन्फेक्शन का रीजन है उसको दूर करने के लिए सबसे पहले हम करेंगे कपालभाति प्राणायाम। बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव होता है, स्पेशली लंग्स के लिए। लंग्स से रिलेटेड जितनी भी प्रॉब्लम्स है, ब्रीदिंग से रिलेटेड जितनी भी प्रॉब्लम है, जिनको कफ रहता है, कोल्ड रहता है, खांसी रहती है, नजला रहता है, जुकाम रहता है, साइनसाइटिस की प्रॉब्लम रहती है, उनके लिए बहुत ही इफेक्टिव है। और भी मैंने आपको बताया था, कपालभाति प्राणायाम 95% प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन है, कपालभाति प्राणायाम। तो आज केवल टॉपिक हमारा साइनस है, तो इसी की बात करते हैं। तो कपालभाति प्राणायाम करेंगे, और कपालभाति प्राणायाम के लिए अपने दोनों पैरों को खोल लेंगे और वज्रासन में बैठ जाएंगे। सबसे पहले अपने लेफ्ट लेग को बेंड करेंगे और फिर अपने राइट नी को भी बेंड कर लेंगे और इस तरह से वज्रासन में बैठेंगे। सबसे बेस्ट आसन होता है वज्रासन कपालभाति प्राणायाम के लिए। बैकबोन को एकदम स्ट्रेट करके रखेंगे, और यदि आपको साइनस के साथ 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 वेट लॉस भी करना है तो आप अपने दोनों हाथों की इस तरह से सूर्य मुद्रा बना के रखिए। ये मुद्रा आपको सर्दियों में करना और भी ज्यादा इफेक्टिव है, क्योंकि इससे, नाम ही है सूर्य मुद्रा, इससे आपके शरीर में हीट पैदा होती है, गर्मी पैदा होती है, तो इसलिए सूर्य मुद्रा करेंगे और ये साइनस को क्योर करने के लिए भी बहुत इफेक्टिव है। देखिए, कपालभाति प्राणायाम स्टार्ट करते हैं। 1 सेकेंड में एक बार इस तरह से पेट अंदर और सांस बाहर। हर बार पेट अंदर सांस बाहर,
इस तरह से 1 सेकंड में एक बार आपको कंटिन्यूअसली करना है। यदि आप बिगनर हैं तो आप 20-20 के 3 सेट कर सकते हैं और फिर धीरे धीरे कपालभाति प्राणायाम को आपको बढ़ाते जाना है। 50-50 के 3 सेट कीजिए, 100-100 के 3 सेट कीजिए और फिर इस तरह से 5-500 के 3 सेट आप कर लीजिए कपालभाति प्राणायाम के। आपको इसको रेगुलर करना है। यदि आप सुबह और शाम कर सकते हैं 15-15 मिनट के लिए तो और भी बहुत अच्छा है, बहुत ही इफ़ेक्टिव भी है और बहुत ही जल्दी आपको रिज़ल्ट मिलेंगे। कपालभाति प्राणायाम करने से आपका जो पुराने से पुराना नज़ला है, जुकाम की प्रॉब्लम है, एलर्जी प्रॉब्लम है, लंग्स में जितना भी इन्फेक्शन है, कफ जमा हुआ है, वो दूर हो जाएगा। आपका रेस्पिरेटरी ट्रैक, फूड पाइप है, वो एकदम क्लियर हो जाता है। तो इस तरह से कपालभाति प्राणायाम के 3 सेट कर लीजिए। 1 सेकंड में एक बार, हर बार पेट अंदर सांस बाहर। आपको हर सेट के बाद रिलैक्स करना है। यदि आप 100-100 के 3 सेट करते हो 100 टाइम्स कीजिए, 100 स्ट्रोक्स कीजिए कपालभाति के। इसके बाद रुक जाइए, थोड़ा लंबी गहरी सांस भरिए, अपनी सांसों की रिक्वायरमेंट को कंप्लीट कर लीजिए, अपने पेट के मसल्स को एकदम रिलैक्स कर लीजिए और ढीला छोड़ दीजिए और इस तरह से आपको रिलैक्स करना है और इसके बाद वापस से सेकंड सेट स्टार्ट करना है कपालभाति प्राणायाम का। तो इस तरह से 3 सेट कर लीजिए कपालभाति प्राणायाम के। आपको इनहेल नहीं करना है, ओनली एक्सहेल करना है। ऑटोमेटिकली सांस अगर अंदर जाती है तो कोई बात नहीं, जाने दीजिए, लेकिन जो आपका एफर्ट है वो केवल एक्सहेल पे रहेगा। और आप अपने पेट को जितना अंदर खींच सकते हैं अंदर खींचिए, सांस को पूरा झटके के साथ, प्रेशर के साथ बाहर छोड़ दीजिए। इससे जितना भी आपके पेट से रिलेटेड प्रॉब्लम्स है उनको दूर करने के लिए भी बहुत इफेक्टिव है। जितना भी एक्स्ट्रा फैट है आपके टमी पे, साइड में और पूरे बॉडी में, जितना भी एक्स्ट्रा फैट है, बढ़ा हुआ कोलेस्ट्रॉल है, वो कम हो जाता है। जिनको आर्थराइटिस की प्रॉब्लम रहती है उनके लिए भी बहुत इफेक्टिव है और बहुत पूरे बॉडी को डिटॉक्सिफाई करने के लिए, टॉक्सिन्स को शरीर से बाहर निकालने के लिए, आपके रेस्पिरेटरी सिस्टम के लिए, डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए, ब्लड के सर्कुलेशन के लिए, नर्वस सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करने के लिए बहुत ही इफेक्टिव है कपालभाति प्राणायाम। 95% प्रॉब्लम्स को क्योर करने के लिए बहुत ही इफेक्टिव है कपालभाति प्राणायाम। तो इस तरह से करते रहिए कपालभाति प्राणायाम के 3 सेट और 3 सेट करने के बाद आप रिलैक्स हो जाइए। और यदि पैरों में दर्द हो रहा है तो आप अपने पैरों को सीधा कर सकते हैं, खोल सकते हैं। और फिर इसके बाद हम करेंगे भस्त्रिका प्राणायाम। तो यदि आप भस्त्रिका प्राणायाम में, यदि आप किसी भी आसन में बैठ सकते हैं, जरूरी नहीं आप पद्मासन में ही बैठे, लेकिन यदि आप पद्मासन में बैठते तो और भी अच्छी बात है। जैसे मैं अभी पद्मासन में बैठी हूँ, आप सुखासन में भी बैठ सकते हैं और धीरे धीरे पद्मासन की आपको प्रैक्टिस करनी है। इसके बाद आपको बैकबोन को सीधा करना है। आपको देखो क्या करना है, भस्त्रिका प्राणायाम में आपको इनहेल भी अच्छे से करना है एंड एक्सहेल भी अच्छे से करना है और केवल चेस्ट ब्रीदिंग करनी है। पेट से ना तो सांस लेनी है और ना छोड़नी है। देखिए ऐसे अपने लंग्स को, चेस्ट को गुब्बारे की तरह फुलाना है। आमतौर पे हम केवल 30% ही अपने लंग्स को यूज करते हैं, बाकी 70% लंग्स हमारे कोई किसी भी तरह से यूज में नहीं आते हैं। तो ये लंग्स जब ब्लॉक रहते हैं, हमारे लंग्स पूरे ओपन नहीं होते हैं और इनमें लगातार इन्फेक्शन रहता है, कफ जमा रहता है, बलगम जमा रहता है, तो ये हमें इन्फेक्शन धीरे धीरे फैलने रहता है और हमें एलर्जी की प्रॉब्लम होने लगती है और उसकी वजह से हमें कोई ना कोई प्रॉब्लम होती है। जैसे हमें बार बार नोज ब्लॉक रहना, सर्दी रहना, खांसी रहना, जुकाम रहना, सिर दर्द रहना और माइग्रेन रहना, बहुत सारी प्रॉब्लम हो जाती है। तो इस तरह से आपको पहले अपने लंग्स को क्लियर करना है, लंग्स को प्यूरिफाई करना है, चेस्ट को क्लियर करना है। तो देखिए इस तरह से इस तरह से जितना अच्छे से झटके के साथ, प्रेशर के साथ आप कर सकते हैं उतना कीजिए। इससे क्या होगा, पूरी आपकी नोज, जितना भी नोज में जितना भी लिक्विड है, जितना भी इंफेक्शन है वो दूर हो जाएगा। जितने भी धूल मिट्टी के कण हैं जिनकी वजह से आपको एलर्जी रहती है और जिसकी वजह से आपको इन्फेक्शन हो जाता है, वो सब निकल आएंगे बाहर जब आप इस तरह से करेंगे। और जो भी नोस्टल आपकी ब्लॉक है वो भी ओपन हो जाएगी, क्लियर हो जाएगी, दोनों नोस्टल्स में बराबर सांस आने लगेगी। तो इस तरह से
भस्त्रिका प्राणायाम करते रहिए लंग्स कैपेसिटी के लिए, ब्रीदिंग कैपेसिटी के लिए, और बढ़े हुए कोलेस्ट्रॉल को कम करने के लिए, लंग्स कैपेस और हमारे हार्ट को प्यूरिफाई करने के लिए, फिल्टर करने के लिए। ये आपके जिनको ब्रेस्ट कैंसर रहता है उनके लिए बहुत ही इफेक्टिव होता है ये चेस्ट ब्रीदिंग भस्त्रिका प्राणायाम, बहुत ही इफेक्टिव होता है। साथ ही साथ जिनको वेट लॉस करना है, उन जिनके चेस्ट पे, ब्रेस्ट पे बहुत ज्यादा एक्स्ट्रा फैट है, बहुत हैवी ब्रेस्ट है, उनके लिए भी बहुत ही इफेक्टिव है ये भस्त्रिका प्राणायाम। तो इस तरह से देखिए, स्टार्टिंग में आप 20-20 के 3 सेट कर सकते हैं भस्त्रिका प्राणायाम के, और बाद में आप इसको धीरे धीरे बढ़ाते जाइए और कोशिश कीजिए भस्त्रिका प्राणायाम को आप 10 to 15 मिनट्स तक कर पाए। इस तरह से आपको धीरे धीरे कोशिश करना है। यकीन मानिए विद इन 1 मंथ में जब आप रेगुलर इस तरह से करते हैं तो पुराने से पुराना साइनस की प्रॉब्लम दूर हो जाती है भस्त्रिका और कपालभाति प्राणायाम के करने से। आप अभी से स्टार्ट कर लीजिए क्योंकि सर्दियां स्टार्ट हो गई हैं और ये प्रॉब्लम भी बहुत ही तेजी से स्टार्ट हो जाएगी, तो आप अभी से स्टार्ट कर लीजिए इस तरह से। आपको अच्छे से इनहेल भी करना है, एक्सहेल भी करना है, चेस्ट ब्रीदिंग करना है। लंग्स में, चेस्ट में जितनी लंबी गहरी सांस आप भर सकते उतना भरिए और अच्छे से सांस को बाहर छोड़ेंगे। स्टार्टिंग में आपको थोड़ा चक्कर आ सकता है, सर घूम सकता है, क्योंकि इसमें क्या होता है, बहुत ही ज्यादा मात्रा में जब आप इतना अच्छे से सांस लेते हैं तो पूरे लंग्स आपके ओपन होने लगता है, चेस्ट ओपन होने लगती है, जितना भी कैंसर की सेल्स हैं जो डेवलप हो रही हैं वो डिस्ट्रॉय होने लगती हैं, खत्म होने लगती हैं, मेल्ट होने लगती हैं। जितने भी डेड सेल्स हैं वो बाहर निकलने लगती है, ब्लड का सर्कुलेशन फास्ट होने लगता है। और क्या होता है, आपके जो मस्तिष्क में ब्लड का सर्कुलेशन फास्ट होने से, क्योंकि पहले कभी ऐसा आपने नहीं किया होता है, आदत नहीं होती है, तो जब आपके वेन्स में ये ब्लड का सर्कुलेशन बहुत फास्ट तरीके से होता है, ऑक्सीजन बहुत फास्ट तरीके से जाती है, तो क्योंकि आदत नहीं होती है, तैयारी नहीं होती है, ब्रेन की मसल्स इतनी ज्यादा एक्टिवेट नहीं होती हैं, तो इसलिए आपको स्टार्टिंग में सर घूम सकता है, आपको ऐसा लगेगा कि चक्कर आ रहे हैं, सर घूम रहा है। तो स्टार्टिंग में आप थोड़ा कम कम कीजिए और धीरे धीरे प्रैक्टिस से आपकी ये प्रॉब्लम दूर होने लगेगी। और बहुत ही इफेक्टिव है भस्त्रिका प्राणायाम ब्रेन कैपेसिटी के लिए, ब्रेन से रिलेटेड जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं उनको दूर करने के लिए, माइंड पावर को बढ़ाने के लिए, आपकी मेमोरी को शार्प करने के लिए, ब्रेन को शार्प करने के लिए, और कंसंट्रेशन पावर को बढ़ाने के लिए बहुत ही इफेक्टिव है। तो इस तरह से भस्त्रिका प्राणायाम के 3 सेट कर लीजिए। इसके बाद जो मैं आपको नेक्स्ट बता रही हूँ, देखिए जो योग है उसमें आसन प्राणायाम के अलावा भी शुद्धि क्रियाएं होती हैं। तो 2 योग में शुद्धि क्रियाएं हैं, बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव है। जिनको साइनस की प्रॉब्लम रहती है, कोल्ड रहता है, कफ रहता है, पुराने से पुराना नजला जुकाम के लिए ये है जल नेति क्रिया और सूत्र नेति क्रिया। जल नेति क्रिया और सूत्र नेति क्रिया आप जरूर सीखिएगा, बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव है। कोई भी प्रॉब्लम हो, यानी कि यदि ईएनटी से रिलेटेड प्रॉब्लम्स को क्योर करने के लिए बहुत इफेक्टिव है। यदि आपकी आंखों पे चश्मा लगा हुआ है, स्पेशली बच्चों की आंखों पे यदि चश्मा लग गया और आपको उसको तुरंत हटाना है, तो आप 1 महीने के लिए केवल अपने बच्चों को ये जलनेति क्रिया कराइए, चश्मा बिल्कुल हट जाएगा। और जिनको सिर दर्द की प्रॉब्लम रहती है, माइग्रेन की प्रॉब्लम रहती है, उनके लिए भी बहुत इफेक्टिव है। जिनकी नाक की हड्डी बड़ी हुई है उनके लिए भी बहुत इफेक्टिव है। जिनको कोल्ड कफ खांसी रहता है, अस्थमा की प्रॉब्लम रहता है, सर्दी खांसी जुकाम नजला की प्रॉब्लम रहती है, ब्रीदिंग से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम, उनके लिए बहुत इफेक्टिव है। कानों को और ज्यादा सुनने के लिए बनाने के लिए, मतलब कानों की जो शक्ति है, कानों का जो मेन काम होता है, ईयर्स का काम होता है, वो होता है सुनने का। तो आप बहुत अच्छे से और अच्छे से सुन पाते हैं जब आप इस नेति क्रिया को, जल नेति क्रिया करते हैं, सूत्र नेति क्रिया करते हैं। तो जल नेति क्रिया में आपको एक नेति पॉट आता है मार्केट में, उसमें आपको गुनगुना पानी भरना होता है और उसमें आपको सेंधा नमक डालना होता है और उसमें आपको एक नोस्टल
को आपको उस नोब को रखना होता है और मुंह से सांस लेनी होती है और दूसरी नोस्ट्रल से पानी निकलने लगता है, और इसी तरह से आपको दूसरी नोस्ट्रल से करना होता है। तो किसी भी अच्छे इंस्ट्रक्टर को आप या तो घर में बुला लें, या आप मुझे बोलेंगे तो मैं भी आपको ऑनलाइन सिखा दूंगी कि किस तरह से आपको वो जल नीति क्रिया करनी है, सूत्र नीति क्रिया क्रिया करनी है। तो आप इसको जरूर कीजिएगा, बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव, ईएनटी से रिलेटेड जितनी भी प्रॉब्लम्स है उनको दूर करने के लिए बहुत ही इफेक्टिव है, और फेस के ग्लो के लिए जितना भी दाग धब्बे पिंपल्स की प्रॉब्लम उनको दूर करने के लिए फेस पे इतना ज्यादा ग्लो आने लगता है कि आपको किसी भी फेशियल को कराने की जरूरत नहीं है। और आईज के नीचे जितने भी डार्क सर्कल्स हैं उनको दूर करने के लिए जल नीति क्रिया बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव है। जल नीति क्रिया भी कीजिए और सूत्र नीति क्रिया भी कीजिए। और इसके साथ साथ आयुर्वेदा में एक होता है नस्य की क्रिया। नस्य क्रिया में क्या होता है, बहुत ही इफेक्टिव है ये, देखिए स्पेशली साइनस के लिए, जिनको साइनस की प्रॉब्लम है, नजला, खांसी, जुकाम, एलर्जी की प्रॉब्लम है, उनके लिए बहुत इफेक्टिव है। आपको क्या करना है, कोई भी ओरिजिनल बादाम रोगन लीजिए, बादाम का तेल लीजिए, और बादाम आपको लेटना है और अपने सिर को ऊपर रखना है, नोज को ऊपर रखना है, और बादाम के ऑयल की चार चार बूंदे आप अपने नाक में डालेंगे, नोस्टल्स में डालेंगे, राइट नोस्टल में और लेफ्ट नोस्टल में, और थोड़ी देर तक आपको सिर को नीचे ही करके रहना है और रोक के रखना है। इस तरह से आपको करना है। आप बादाम रोगन नहीं है तो आप गाय का शुद्ध घी यदि है अवेलेबल तो आप उसको डालेंगे तो और भी अच्छा है। तो ये जो नस्य की क्रिया है वो इतनी ज्यादा इफेक्टिव है कि यदि आपको कितना भी पुराना नजला हो, जुकाम हो, साइनस की प्रॉब्लम हो, नाक की हड्डी बड़ी हो, या एलर्जी प्रॉब्लम हो, इन्फेक्शन की प्रॉब्लम हो, उनके लिए बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव है। और साथ के साथ आपकी आईसाइट को स्ट्रॉन्ग करने के लिए बहुत ही इफेक्टिव है, बालों को काला घना लंबा बनाने के लिए बहुत ही इफेक्टिव है, और कानों से सुनने की क्षमता को बढ़ाने के लिए बहुत ही इफेक्टिव है। साथ ही साथ जिनको धूल मिट्टी डस्ट से एलर्जी होती है उनके लिए भी बहुत इफेक्टिव है। आप इसको ऐसे भी कर सकते हैं कि जैसे आप बाहर निकल रहे हैं पॉल्यूशन में, तो आप घर से बाहर जब निकल रहे हैं तो इस तरह से आप अपने नोस्टल्स में दो दो बूंद ऑयल लगा लीजिए, या तो गाय का घी शुद्ध या फिर बादाम रोगन तेल की दो दो बूंद डाल लीजिए और फिर बाहर निकलिए। तो आप इससे क्या होगा, आपका ये एक प्रोटेक्शन लेयर हो जाएगी आपके नोस्टल्स में, एक सुरक्षा कवच का काम करेगा। जिस तरह से हम अपने आजकल मास्क को पहन रही है, तो मास्क का काम क्या होता है, आपके नोज में कोई भी डस्ट ना आने पाए, कोई भी वायरस ना आने पाए, उसके लिए हम मास्क पहनते हैं। तो ये भी वैसे ही मास्क का काम करता है। तो जितने भी धूल मिट्टी के कण हैं जो आपके अंदर नाक के थ्रू आपके गले में जाते हैं और फिर इन्फेक्शन पैदा करते हैं, और फिर गले से सीधा आपके लंग्स में जाते हैं, और फिर आप बीमार हो जाते हैं, आपको फीवर आता है, वायरल इन्फेक्शन हो जाता है, नजला, खांसी, जुकाम रहता है, कफ रहता है। तो इससे क्या होता है कि वो जो आपके धूल मिट्टी के कण हैं वो भी आपके ये चिकनाई की वजह से यहीं पे ही रुक जाएंगे, नोज में ही रुक जाएंगे, अंदर ना नहीं जाने पाएंगे, और वो उनकी जो वृद्धि है वो नहीं हो पाएगी, यानी कि वो मल्टीप्लाई नहीं हो पाएंगे। और इसके साथ साथ कोरोना जैसे वायरस को दूर करने के लिए भी बहुत ही इफेक्टिव है। यदि आप नाक में तेल डाल के बाहर निकलते हैं, बादाम रोगन या गाय का घी डाल के निकलते हैं, तो ये बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव है। आप इसको आज से ही करके देखिए, आप रात में भी डाल के सोइए और सुबह भी जब आप पॉल्यूशन में बाहर निकल रहे हैं तो ऐसा करके जाइए, आप देखिएगा इसके बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। जब आपको बहुत ज्यादा, जिनको एलर्जी है उनको बहुत ही अच्छे से पता लग जाएगा, क्योंकि जिनको प्रॉब्लम है उनको अच्छे से पता लगेगा, क्योंकि पहले ये प्रॉब्लम हो रही थी और जब आपने ये अपनाया तो ये प्रॉब्लम ही खत्म हो गई है। तो आप इन सर्दियों में जरूर कीजिएगा, और प्लीज मुझे फीडबैक जरूर दीजिएगा कि आपको कितने अच्छे रिजल्ट मिले हैं। इसके बाद देखिए, ये मैंने आपको बता दिए। इसके बाद हम आसनों की बात करते हैं। तो सबसे पहले हम आसनों को मैं आपको बताऊंगी कि साइनस के लिए, जुकाम के लिए, कोल्ड कफ खांसी के लिए आपको कौन से वाले आसन बहुत ज्यादा इफेक्टिव है, जो आपके लंग्स को प्यूरिफाई करते हैं, ब्रीदिंग के लिए बहुत इफेक्टिव है, आपकी लंग्स कैपेसिटी को बढ़ाते हैं, इम्यूनिटी को बढ़ाते हैं। तो इससे पहले हम वार्म अप कर लेते हैं। तो सबसे पहले इस तरह से दोनों पैरों को खोल लीजिए और टोस को स्ट्रेच कीजिए, ब्रीदिंग करते हुए आगे, ब्रीद आउट करते हुए पूरा पीछे, इस तरह से अच्छे से स्ट्रेच कर लीजिए, ब्रीदिंग करते हुए आगे, ब्रीद आउट करते हुए पीछे 5 टाइम्स, और बिना अपने नीज को उठाए हुए
और इसके बाद फिर रोटेशन करेंगे, एंकल रोटेशन। देखिए अपनी स्मॉल फिंगर को पूरा आपको अपने मैट तक लेके जाना है और जितना बड़ा सर्कल आप बना सकते हैं उतना बनाइए। क्लॉकवाइज 5 टाइम्स, एंटी क्लॉकवाइज 5 टाइम, और फिर इसी तरह से दूसरी साइड भी करेंगे। क्लॉकवाइज 5 टाइम्स, एंटी क्लॉकवाइज 5 टाइम्स, बिना नीज को उठाए हुए। इसके बाद अपने दोनों पैरों में गैप ले लीजिए, लगभग आप लगभग 1.5 से 2 फीट का गैप ले लीजिए। ब्रीद आउट करते हुए टोस को अंदर लेके जाइए, ब्रीद इन करते हुए बाहर। इस तरह से हर बार अपने पैर के मुठे से मैट को टच करेंगे। हर बार जिस तरह से करते हैं हम वार्म अप, वैसे ही आप कर रहे हैं। इस तरह से वार्म अप करने से क्या होता है कि आपको आसन के लिए आप तैयार हो जाते हैं, आपकी बॉडी वार्म हो जाती है और आपको कोई भी इंजरी नहीं होती है, मसल कोई पुल नहीं होती है, स्ट्रेच नहीं होती है। इसके बाद नीज की मसल्स को स्ट्रेच करेंगे, ब्रीदिंग करते हुए पूरा स्ट्रेच कीजिए एंड 5 सेकेंड के लिए होल्ड करके रखिए। 1 2 3 4 5, देन रिलैक्स। ब्रीदिंग करते स्ट्रेच। देखिए जिनको अर्थराइटिस की प्रॉब्लम है, जॉइंट्स प्रॉब्लम रहती है, नीज में बहुत ज्यादा एक्स्ट्रा फैट है या नीज में पेन रहता है, उनको ये एक्सरसाइज 10 टाइम्स करनी चाहिए। स्टार्टिंग में कम से स्टार्ट कर सकते हैं वो, और उनको 10 10 सेकेंड के लिए होल्ड करना है। और इसमें खाने का कोई ऐसा नहीं है कि आपका खाली पेट ही होना चाहिए, आप खाना खाने के बाद भी कर सकते हैं, जब भी आप फ्री बैठे। जिनको भी ऐसी प्रॉब्लम रहती है, स्पेशली ओल्ड एज के जो लोग होते हैं उनको ज्यादा प्रॉब्लम रहती है, नीज में पेन रहता है, तो इस तरह से कीजिएगा। आपको कोई भी ऑपरेशन की जरूरत नहीं है, कोई खर्चा करने की जरूरत नहीं है। इस तरह से आप अपने आप को खुद से क्योर कर सकते हैं। इस तरह से इनहेल करके स्ट्रेच करके रखिए एंड होल्ड करके रखिए, और फिर रिलैक्स। ब्रीद इन, इनहेल, स्ट्रेच एंड होल्ड, इस तरह से। और इसके बाद नेक्स्ट करेंगे, अपने दोनों पैरों को खोल लीजिए और फिर करेंगे ग्राइंडिंग। जिनको बैक पेन है, सर्वाइकल है, वो इसको प्लीज बिल्कुल भी ना करें। इस तरह से आपको ग्राइंडिंग करना है। हर बार आपको अपने टोज को टच करते हुए आना है। ये बहुत इफेक्टिव है, वार्म अप भी हो रहा है और साथ ही साथ पूरे बॉडी की फ्लेक्सिबिलिटी के लिए, जितना भी कमर पे, साइड पे, पेट पे, थाइस पे, हिप्स पे एक्स्ट्रा फैट है उसे बर्न करने के लिए, मसल्स की स्ट्रेंथ के लिए, फ्लेक्सिबिलिटी के लिए। इस तरह से आप 10 10 टाइम्स भी कर सकते हैं, 5 भी कर सकते हैं। इस तरह से अभी आप 5 कर लीजिए और फिर 5 टाइम्स अपोजिट एंटी क्लॉकवाइज। इस तरह से आपको बिना नीज को उठाए हुए करना है, टोस को पूरा स्ट्रेच करके रखिए और आपको अपने पैरों को एकदम सीधा रखना है, और जितना ज्यादा आप खोल सकते हो उतना खोलिएगा। इस तरह से 5 टाइम्स कीजिए। इसके बाद नेक्स्ट करेंगे, इस तरह से अपने फुट्स को मिला लीजिए, फिंगर लॉक लगा लीजिए और अपनी एड़ियों को, हील्स को जितना अंदर की तरफ रख सकते हो उतना अंदर रखिए, और इस तरह से अपनी नीज को, थाइस को तितली के पंखों की तरह हिलाइए। इस तरह से बटरफ्लाई पोज। अपने नीज को, थाइस को जितना मैट के पास आप लेके जा सकते हैं उतना लेके जाइए। इस तरह से बहुत ही इफेक्टिव है ये, स्पेशली फीमेल्स के लिए बहुत ही इफेक्टिव है, यूट्रस के लिए, ओवरी के लिए, और जिनको पीरियड टाइम में पेन रहता है उनके लिए, जिनको बहुत ज्यादा स्टिफनेस रहती है या थाइस पे, हिप्स पे बहुत ज्यादा एक्स्ट्रा फैट है, उनके लिए भी बहुत इफेक्टिव है। और ड्यूरिंग प्रेगनेंसी भी आप इसको कर सकते हैं, प्री नेटल योगा में आप इसको कर सकते हैं। जो फीमेल्स प्रेग्नेंट हैं वो इसको कर सकते हैं। प्री नेटल योगा का भी मैं आपको कल आपको प्री नेटल योगा का टॉपिक लूंगी और उस पे बताऊंगी मैं आपको कि प्री नेटल योगा में आप कौन कौन से आसन कर सकते हैं, यानी कि ड्यूरिंग प्रेगनेंसी आप कौन कौन से आसन कर सकते हैं। और फिर प्रेस कर लीजिए, इस तरह से पूरा प्रेस कीजिए अपने नीज को, थाइस को जितना मैट के पास आप लेके जा सकते हो उतना लेके जाइए। इसके बाद नेक रोटेशन कर लीजिए धीरे धीरे आराम से। जिन्हें सर्वाइकल पेन है वो नेक को पूरा ना घुमाएं, वो केवल हाफ सर्किल करना है उनको, यानी कि पीछे वाला सेमी सर्किल केवल, यानी कि राइट से लेफ्ट और लेफ्ट से राइट। जिन्हें सर्वाइकल पेन है उनको केवल हाफ सर्किल करना है, बाकी आप सभी को इस तरह से पूरा सर्किल करना है, यानी कि 5 टाइम्स क्लॉकवाइज, 5 टाइम्स एंटी क्लॉकवाइज, बिना किसी जर्क के, झटके के आपको करना है। और बहुत ही इफेक्टिव है ये, जितना भी नेक की मसल्स है उनकी स्ट्रेंथ के लिए, ब्लड के सर्कुलेशन के लिए, जितना भी स्टिफनेस है नेक पे और एक्स्ट्रा फैट है उसे बर्न करने के लिए, जिनको नेक पे बहुत ज्यादा एक्स्ट्रा फैट है, डबल चिन है या स्किन लूज है, उनके लिए बहुत इफेक्टिव है। लेकिन यदि आपको ये प्रॉब्लम है तो आपको इसको ज्यादा करना होगा, यानी कि आपको 10 10 के 3 सेट करने होंगे, और नेक के एक्स्ट्रा फैट को बर्न करने के लिए और भी बहुत सारी एक्सरसाइज है तो आपको साथ में वो भी करनी होंगी। इस तरह से इसके बाद
नेक्स्ट करते हैं, दोनों हाथों को टच करके रखिए, ब्रीद इन करते हुए अपनी दोनों हाथों को, नेक को, चेस्ट को, शोल्डर्स को पूरा स्ट्रेच कीजिए। ब्रीद इन करते हुए पूरा पीछे, आपकी पूरा हथेलियां और आपके फिंगर्स पूरी स्ट्रेच रहेंगी। ब्रीद आउट करते हुए आगे, ब्रीद इन करते हुए पूरा पीछे 10 टाइम्स। इस तरह से बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव है ये। जिनको ब्रेस्ट कैंसर है, ब्रेस्ट में गांठें जिनको महसूस होती है, उनके लिए बहुत ही इफेक्टिव है। और ब्रेस्ट पे जितना भी एक्स्ट्रा फैट है उसे बर्न करने के लिए, ब्रेस्ट की सुंदरता के लिए, और जिनको सर्वाइकल पेन है, फ्रोजन शोल्डर की प्रॉब्लम है, या अपर बैक पे, अपर बॉडी पे बहुत ज्यादा एक्स्ट्रा फैट है, एक्स्ट्रा फैट को बर्न करने के लिए बहुत इफेक्टिव है। इस तरह से, और लंग्स कैपेसिटी के लिए, ब्रीदिंग कैपेसिटी के लिए, जिनको साइनस की प्रॉब्लम है उनके लिए भी बहुत इफेक्टिव है। इस तरह से पूरा अपने चेस्ट को क्लियर करने के लिए, ओपन करने के लिए, फूड पाइप को, रेस्पिरेटरी ट्रैक को क्लियर करने के लिए, ब्रीद इन करते हुए पूरा पीछे, ब्रीद आउट करते हुए आगे, इस तरह से 10 टाइम्स। इसके बाद हम जो आसन कर रहे हैं उसका नाम है पश्चिमोत्तानासन। बहुत ही इफेक्टिव होता है जिनको ब्रीदिंग से रिलेटेड प्रॉब्लम है, लंग्स से रिलेटेड प्रॉब्लम है, साइनस की प्रॉब्लम है, अस्थमा की प्रॉब्लम है, उनके लिए पश्चिमोत्तानासन के लिए आप दोनों पैरों को इस तरह से खोल लीजिए और अपने दोनों पैरों को एकदम सीधा खोल के रखिए और दंडासन में आ जाइए। इस तरह से अपने दोनों हाथों को साइड में रखिए और पैर के अंगूठों को और पैर की एड़ियों को, दोनों को टच करके रखिए, मिला के रखिए, और अपनी नीज को एकदम स्ट्रेच करके रखिए। और फिर ब्रीद इन करते हुए आप अपने दोनों हाथों को पूरा स्ट्रेच कीजिए, जितना ज्यादा आप स्ट्रेच कर सकते हैं, और सामने ऊपर की तरफ देखिए, इस तरह से देखिए, पूरा स्ट्रेच कीजिए इस तरह से। एंड ब्रीद आउट करते हुए आपको अपनी कमर से आगे झुकना है, जो आपकी हिप लाइन है यहाँ से आपको आगे झुकना है इस तरह से। जिनको बैक पेन है वो बिल्कुल भी इसको ना करें, अल्सर जिनको है वो भी इसको ना करें, जिन्हें सर्वाइकल पेन है वो भी इसको ना करें, और जिनका रिसेंटली कोई ऑपरेशन हुआ है वो भी इसको ना करें। पश्चिमोत्तानासन बहुत ही इफेक्टिव है साइनस की प्रॉब्लम को दूर करने के लिए, नजला, खांसी, जुकाम की प्रॉब्लम को दूर करने के लिए, अस्थमा की प्रॉब्लम को दूर करने के लिए, लंग्स रिलेटेड सभी प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए बहुत इफेक्टिव है। आपके रेस्पिरेटरी सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करने के लिए आपको देखिए, जितना आप अपनी चेस्ट को थाइस के पास लेके जा सकते हो उतना लेके जाइए, और अपने फॉरहेड से नीज को टच करने की कोशिश कीजिए। अपने टोस को ग्रिप करके रखिए, फिंगर लॉक लगा के भी आप रख सकते हैं, और यदि देखिए आप अपनी फ्लेक्सिबिलिटी के अकॉर्डिंग कीजिए, यदि आप यहाँ तक जा पा रहे हैं तो यहाँ तक ही झुकिए, और इस तरह से जितना आप अपने आप को ढीला छोड़ सकते हो उतना ढीला छोड़िए, अपनी बैकबोन को, शोल्डर्स को, हाथों को, जितना आप जा सकते हो उतना जाइए नीचे। और यदि आप ज्यादा फ्लेक्सिबल हैं तो आप पूरा अपने टोस को टच कर लीजिए, पेट को अंदर खींच के रखिए, सांस को बाहर छोड़ के रखिए, और जितना बेस्ट आप कर सकते हो उतना अपने नीज की मसल को पूरा स्ट्रेच करके रखना है, ब्रीद आउट करके होल्ड करके रखना है। बहुत ही इफेक्टिव है पश्चिमोत्तानासन, पूरी बॉडी की स्ट्रेचिंग के लिए, फ्लेक्सिबिलिटी के लिए, और बच्चों की हाइट बढ़ाने के लिए बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव है। जिन बच्चों की हाइट नहीं बढ़ रही है उनके लिए बहुत इफेक्टिव है। जितना भी स्टिफनेस है अपर बैक में, थाइज में, हिप्स में, अपर बॉडी में, उसको दूर करने के लिए, पूरी बॉडी की स्ट्रेचिंग के लिए। और यदि इसका स्पिरिचुअल बेनिफिट मैं बताऊं तो चक्रों के एक्टिवेशन के लिए बहुत इफेक्टिव है, कुंडलिनी जागरण के लिए बहुत ही इफेक्टिव है। इस तरह से ब्रीद आउट करके होल्ड करके रखिए। फेस के ग्लो के लिए बहुत इफेक्टिव है, पेट से संबंधित सभी प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए बहुत इफेक्टिव है, वेट लॉस के लिए, कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम को, गैस एसिडिटी की प्रॉब्लम को दूर करने के लिए बहुत इफेक्टिव है। इस तरह से होल्ड करके रखिए पश्चिमोत्तानासन। आपको किसी भी आसन को स्टार्टिंग में 10 सेकेंड से स्टार्ट करना है, और धीरे धीरे जैसे जैसे आपकी प्रैक्टिस बढ़ती जाएगी वैसे वैसे आपको किसी भी आसन को आप 10 सेकेंड से लेकर और 5 मिनट तक कर सकते हैं। और स्टार्टिंग में आप किसी भी आसन को केवल 2 टाइम्स कीजिएगा, और बाद में आप 3 से 4 बार भी कर सकते हैं। इस तरह से होल्ड करके रखिए, पूरा रिलैक्स करके रखिए।
और फिर धीरे धीरे ब्रीद इन करते हुए वापस आ जाइए, लंबी गहरी सांस भर लीजिए, रिलैक्स हो जाइए। इसके बाद नेक्स्ट आसन मैं बता रही हूँ वो है उष्ट्रासन। उष्ट्रासन बहुत ही इफेक्टिव है, वेट लॉस के लिए भी बहुत इफेक्टिव है, ब्रीदिंग से रिलेटेड प्रॉब्लम जितनी भी प्रॉब्लम्स है ए टू जेड जितनी भी प्रॉब्लम्स है उनके लिए बहुत इफेक्टिव है। जिन्हें बैक पेन रहता है उनके लिए बहुत ही अच्छा उष्ट्रासन, पूरे बॉडी की स्ट्रेंथ के लिए, फ्लेक्सिबिलिटी के लिए, मसल्स की स्ट्रेंथ के लिए, ब्लड के सर्कुलेशन के लिए, और जिनको थायराइड की प्रॉब्लम रहती है उनके लिए बहुत ही इफेक्टिव है उष्ट्रासन। तो देखिए किस तरह से करना है, अपनी दोनों नीज में और दोनों पैरों में लगभग 1 फीट का गैप करके रखना है। और उष्ट्रासन से पहले मैं आपको थोड़ा सिंपल बताऊंगी अर्ध उष्ट्रासन यानी कि हाफ कैमल पोज। तो आपको क्या करना है, अपने हिप्स को टच करके रखिए, अपनी हथेलियों से अपने हिप्स को टच करके रखिए, और फिर अपनी हथेलियों से अपने हिप्स को, थाइस को आपको आगे की तरफ पुश करना है, और अपनी अपर बॉडी को एकदम नीचे की तरफ ढीला छोड़ दीजिए, पीछे की तरफ ढीला छोड़ दीजिए। ब्रीद इन करके होल्ड करके रखिए, लंबी गहरी सांस अपने लंग्स में, चेस्ट में भर के रखिए इस तरह से। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, और फिर रिलैक्स। तो आप इस तरह से चाइल्ड पोज में रिलैक्स कर लीजिए कुछ सेकंड के लिए, लगभग 10 सेकंड के लिए रिलैक्स कर लीजिए। पूरी बॉडी को ढीला छोड़ के रखिए, अपनी सांसों की रिक्वायरमेंट को कंप्लीट कर लीजिए। इसके बाद नेक्स्ट करेंगे उष्ट्रासन। अभी हमने जो किया था वो था अर्ध उष्ट्रासन, हाफ कैमल पोज। अब करेंगे उष्ट्रासन। तो दोनों नीज में लगभग 1 फीट का गैप ले लीजिए और अपने दोनों टोज को अंदर की तरफ कर लीजिए, और फिर अपने लेफ्ट हैंड को लेफ्ट ईडी के पास, हील के पास लेके जाइए, ग्रिप कर लीजिए, और फिर इसी तरह से अपने राइट हैंड को राइट हील के पास लेके जाइए और इस तरह से अच्छे से ग्रिप कर लीजिए। आपको बैलेंस करके रखना है, आईज को ओपन करके रखना है, और फिर इसके बाद आपको अपने हिप्स को, थाइस को आगे की तरफ पुश करके रखना है, और अपने अपर बॉडी को पीछे की तरफ ढीला छोड़ना है इस तरह से। ब्रीद इन करके होल्ड करके रखिए, लंग्स में, चेस्ट में जितनी ज्यादा लंबी गहरी सांस आप भर के होल्ड कर सकते हो उतना होल्ड करके रखिए। ब्रीद इन करके होल्ड करके रखिए, बहुत ही इफेक्टिव है ये। पूरी नेक की मसल स्ट्रेच होंगी आपकी, पूरी थाइस की, चेस्ट की, और फिर धीरे धीरे वापस, और फिर रिलैक्स कर लीजिए शशांक आसन में। उष्ट्रासन वेट लॉस के लिए बहुत ही इफेक्टिव है, थायराइड को पूरी तरह से ठीक करने के लिए बहुत ही इफेक्टिव है, ब्रीदिंग से रिलेटेड, लंग से रिलेटेड, ए टू जेड जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं, 1300 तरह की एलर्जी प्रॉब्लम रहती है, 1300 एलर्जी प्रॉब्लम है, उन सारी एलर्जी प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए बहुत ही इफेक्टिव है ये उष्ट्रासन। फ्लेक्सिबिलिटी के लिए, जिनको बैक पेन रहता है उनके लिए, जिनको नेक पे, चेस्ट पे, अपर बॉडी पे जितना भी एक्स्ट्रा फैट है उसे बर्न करने के लिए, और जिनको स्पेशली ब्रेस्ट कैंसर रहती है या ब्रेस्ट में गांठें हैं उन फीमेल्स के लिए बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव है, और जिनको अपनी ब्रेस्ट को और ज्यादा सुंदर बनाना है उनके लिए भी बहुत ही इफेक्टिव है। तो इस तरह से आप जरूर कीजिएगा। एक बार फिर से करेंगे हम कैमल पोज, अपनी दोनों नीज में और दोनों पैरों में 1 फीट का गैप करके रखेंगे, और इसके बाद इनहेल करते हुए अपने लेफ्ट हैंड को लेफ्ट हील के पास लेके जाएंगे, ग्रिप करेंगे, राइट हैंड को राइट हील के पास लेके जाएंगे, ग्रिप करेंगे, और अपने अपर बॉडी को एकदम रिलैक्स, ढीला छोड़ देंगे पीछे की साइड, और अपने हिप्स को, थाइस को आगे की तरफ पुश करके रखिए। ब्रीद इन करके 10 सेकेंड होल्ड कीजिए। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, और फिर धीरे धीरे वापस वापस से रिलैक्स कर लीजिए इस तरह से। पूरे बॉडी को एकदम ढीला छोड़ लीजिए। रिलैक्स करने का मतलब है एकदम रिलैक्स, कहीं पर भी किसी भी तरह का कोई तनाव नहीं रखना है, मन में किसी भी तरह की कोई चिंता की बात नहीं रखनी है, एकदम फ्री होके करना है, फिजिकली भी और मेंटली भी अपने आप को पूरी तरह से रिलैक्स कर लेना है, और अपनी सांसों की रिक्वायरमेंट को कंप्लीट कर लीजिए धीरे धीरे।
और फिर ब्रीद इन करते हुए धीरे धीरे वापस आ जाइए। इसके बाद मैं बताने जा रही हूँ नेक्स्ट जो आसन है वो है पवन मुक्त आसन। तो पवन मुक्त आसन के लिए आप लेट जाइए और पवन मुक्त आसन के लिए अपने दोनों पैरों को मिला लीजिए और अपने दोनों हाथों को साइड में रख लीजिए। हथेलियों को मैट से टच करके रखेंगे और इसके बाद ब्रीद इन करते हुए अपने राइट लेग को उठाइए इस तरह से लगभग 60 डिग्री पर या 90 डिग्री पर, और फिर इस तरह से नी से बैंड कर लीजिए। अपनी थाई को, नी को चेस्ट के पास लेके आइए और फिर इस तरह से अपने दोनों हाथों से अच्छे से ग्रिप कर लीजिए और पूरा प्रेस करके रखिए। एंड फिर ब्रीद आउट करके आप अपनी अपर बॉडी को उठा लीजिए इस तरह से और अपने फॉरहेड से या नोज से नी को टच करके रखिए और अपने दोनों टोज को नीचे की तरफ स्ट्रेच करके रखिए। ब्रीद आउट करके होल्ड करके रखिए, पेट को अंदर खींचिए, सांस बाहर। इस तरह से अर्ध पवन मुक्तासन बहुत ही इफेक्टिव है। नाम है इसका अर्ध पवन मुक्तासन, यानी कि जिनको गैस की प्रॉब्लम रहती है उनके लिए बहुत ही इफेक्टिव है। गैस को दूर करने के लिए, पेट से रिलेटेड सभी प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए, जिनको पेट पे बहुत ज्यादा एक्स्ट्रा फैट है, एसिडिटी, गैस की प्रॉब्लम है या फिर कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम रहती है, उनके लिए बहुत इफेक्टिव है। साथ ही साथ जिनको किडनी से रिलेटेड प्रॉब्लम है, फैटी लीवर है, किडनी में इन्फेक्शन रहता है या पैनक्रियाज ग्लैंड से रिलेटेड प्रॉब्लम है, डायबिटीज की प्रॉब्लम है, उनके लिए भी बहुत ही इफेक्टिव है। हार्ट के लिए, हमारी लंग्स कैपेसिटी के लिए, लंग्स को ओपन करने के लिए, प्यूरिफाई करने के लिए, साथ ही साथ जिनको बैक एक रहता है उनके लिए भी बहुत इफेक्टिव है और हमारे थायराइड ग्लैंड को एक्टिवेट करने के लिए बहुत इफेक्टिव है। थायरोक्सिन हार्मोन की सिक्रेशन के लिए इफेक्टिव है, बच्चों की हाइट बढ़ाने के लिए इफेक्टिव है। इसी तरह से दूसरी साइड से भी करेंगे। ब्रीदिंग करते हुए लगभग 60 डिग्री पे पैर को उठाइए, नी से बैंड कर लीजिए, अच्छे से ग्रिप कर लीजिए एंड ब्रीद आउट करके अपर बॉडी को उठाइए, अपने फॉरहेड से या नोज से नी को टच कर लीजिए। ब्रीद आउट करके होल्ड करके रखिए और मिनिमम आपको 10 सेकेंड होल्ड करके रखना, फिर धीरे धीरे आपको बढ़ाते हो जाना है। तो किसी भी आसन को आप लगभग 10 सेकेंड से लेकर और 5 मिनट तक कर सकते हैं और धीरे धीरे प्रैक्टिस करनी है, बढ़ाते हुए जाना है। ब्रीद आउट करके होल्ड करके रखेंगे और फिर धीरे धीरे वापस ब्रीद इन करते हुए वापस, और फिर धीरे से आराम से हाथों को नीचे ले आएंगे। ये था अर्ध पवन मुक्तासन। रिलैक्स कर लीजिए, लंबी गहरी सांस भर लीजिए। इसके बाद नेक्स्ट करेंगे पूर्ण पवन मुक्तासन। तो पूर्ण पवन मुक्तासन में देखिए, जिनको बैक पेन है उनको दोनों पैरों को इस तरह से नहीं उठाना है क्योंकि और पेन बढ़ जाएगा, क्योंकि यहाँ पे बहुत ज्यादा प्रेशर आता है, आपके लोअर बैक में बहुत ज्यादा प्रेशर आता है। तो जिनको बैक पेन है उनको नीज को सबसे पहले बैंड करना है और फिर डायरेक्ट इस तरह से लेके आना है। और जिनको बैक पेन नहीं है उनको इस तरह से, जैसे हमने एक एक पैर को उठाया वैसे ही उठाना है दोनों पैरों को। इससे पैरों की स्ट्रेंथ भी बढ़ेगी और जितना भी एक्स्ट्रा फैट है आपके हिप्स पे, थाइस पे, उसको बर्न करने के लिए भी बहुत इफेक्टिव है। साथ ही लोअर बॉडी, लोअर एब्डोमेन पे भी इसका इफेक्ट आता है। तो इस तरह से आपको उठाना है, नीज को बैंड करना है और इस तरह से अच्छे से ग्रिप करना है, ब्रीद आउट करके होल्ड करके रखना है। बहुत ही इफेक्टिव है ये, फीमेल्स के लिए स्पेशली बहुत इफेक्टिव है, जिनको पीरियड से रिलेटेड प्रॉब्लम रहती है, यूट्रस से रिलेटेड प्रॉब्लम रहती है, यूट्रस में इन्फेक्शन रहता है, यूट्रस में गांठें रहती है, उनके लिए भी, किसी भी तरह का कैंसर है उसको दूर करने के लिए, इन्फेक्शन को दूर करने के लिए, जितनी भी ट्यूब्स ब्लॉक है उन्हें ओपन करने के लिए इस तरह से होल्ड कीजिए। पूरा इसमें आपकी नेक की मसल स्ट्रेच होती है, जितना भी नेक पे एक्स्ट्रा फैट है उसे बर्न करने के लिए और थायराइड ग्लैंड को एक्टिवेट करने के लिए बहुत इफेक्टिव है। इस तरह से फिर जिनको बैक पेन है उनको सीधा यहाँ आ जाना है, नीचे रख लेना है पैरों को, और जिनको बैक पेन नहीं है उनको वापस जैसे आए थे वैसे ही जाना है, इस तरह से पैरों को नीचे लेके जाना है। तो इस तरह से इस आसन में इसके बाद आप रिलैक्स कीजिएगा और इसके बाद वापस से एक बार फिर से कर सकते हैं इस आसन को। ये था पवन मुक्त आसन। इसके बाद जो नेक्स्ट आसन मैं आपको बता रही हूँ वो है सर्वांग आसन। तो सर्वांग का मतलब ही है, सर्वांग मतलब सभी अंगों के साथ,
तो सभी अंगों को हम ऊपर उठाएंगे, अपने बॉडी के हर एक पार्ट को ऊपर उठाएंगे हम। तो सर्वांगासन, जो लोग शीर्षासन नहीं कर पाते हैं उन वो सर्वांगासन कर सकते हैं, क्योंकि जितने भी फायदे हमें शीर्षासन से होते हैं उतने ही फायदे हमें सर्वांगासन से भी होते हैं। यानी कि बालों से रिलेटेड जितनी भी प्रॉब्लम है, हेयर फॉल की प्रॉब्लम है, या बाल बहुत सफेद आते हैं या बहुत हल्के होते हैं, उनके लिए भी बहुत ही इफेक्टिव है। आपकी ईएनटी से रिलेटेड प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए, माइंड को शार्प करने के लिए, फेस के ग्लो के लिए, जिनको थायराइड की प्रॉब्लम रहती है उनके लिए बहुत इफेक्टिव है। साथ ही हार्ट को स्ट्रॉन्ग करने के लिए, लंग्स से रिलेटेड, ब्रीदिंग से रिलेटेड प्रॉब्लम के लिए सर्वांगासन बहुत इफेक्टिव है। तो आज जो हमारा टॉपिक है साइनस है, तो साइनस के लिए बहुत ही इफेक्टिव है। जितना भी ब्लॉकेज है उसको ओपन करने के लिए, लंग्स कैपेसिटी के लिए, ब्रीदिंग कैपेसिटी के लिए सर्वांगासन। तो देखिए सर्वांगासन के लिए आपको क्या करना है। मेरे पास स्पेस थोड़ा कम है इसलिए मैं नीचे, देखिए आपको क्या करना है, अपने दोनों पैरों को इस तरह से उठाना है, इस तरह से, और फिर आपको अपने हथेलियों को हिप्स के नीचे रखना है, और फिर अपने हथेलियों से हिप्स को ऊपर पुश करना है। इस तरह से पुश कीजिए और पूरा ऊपर लेके जाइए, ऊपर लेके जाइए, और इस तरह से अपने आपको पूरा अपने बैकबोन को उठा लेना है, और आपको अपने पूरे शोल्डर्स पे पूरा बॉडी को रखना है, पूरे बॉडी के वेट को शोल्डर्स पे रखना है। देखिए इस तरह से आपको अपनी हथेलियों को एकदम ऊपर लेके जाना है। इस तरह से ये है सर्वांगासन, बहुत ही इफेक्टिव है। ये फेस के ग्लो के लिए, पूरा ब्लड का प्रेशर आपके फेस पे आने लगता है। मैं इस समय बोल रही हूँ, आप ध्यान रखिएगा, कभी भी आपको किसी भी आसन में बोलना नहीं है। इस तरह से होल्ड करके रखिए, पूरा ब्लड का फ्लो आपके फेस पे आने लगता है, आपके सिर में आने लगता है। आपके हेयर से रिलेटेड जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं उनको दूर करने के लिए, फेस से रिलेटेड दाग धब्बे, पिंपल से रिलेटेड जितनी प्रॉब्लम है उनकी को दूर करने के लिए, फेस के ग्लो के लिए, थायराइड की प्रॉब्लम को क्योर करने के लिए, पैरों से रिलेटेड सभी प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए, लंग्स से रिलेटेड जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं उनको दूर करने के लिए। इस तरह से, और बहुत ही बैलेंसिंग भी है ये। जितनी देर तक आप होल्ड कर सकते हैं होल्ड कीजिए। हाथों की शोल्डर्स की स्ट्रेंथ के लिए बहुत इफेक्टिव है। और फिर इसके बाद मैं आपको करने दिखा रही हूँ हल आसन। इसी के बाद आपको हल आसन में आना है, बहुत ही इफेक्टिव है हल आसन भी, लंग्स कैपेसिटी के लिए, ब्रीदिंग कैपेसिटी के लिए, और साइनस की प्रॉब्लम को दूर करने के लिए। देखिए इस तरह से आपको हल आसन में आना है। इस तरह से अपने हिप्स को सिर के ऊपर की तरफ पुश करके रखना है। यदि आप बिगनर हैं तो टोस को अंदर करके रखिएगा, और अपने हाथों का फिंगर लॉक लगा के आपको यहाँ रखना है। आप यदि बैलेंस बिगड़ते हैं तो आप अपने सपोर्ट करके यहाँ रखिए। जब आपको लगता है बैलेंस होने लग गया है तो आप अपने दोनों हाथों का फिंगर लॉक लगाइए और इस तरह से रखना आपको। हल आसन, अपनी बॉडी की शेप हल की तरह बनाई हुई है, इसलिए से हल आसन बोलते हैं। और यदि आप प्रैक्टिस है आपको, तो आपको अपने टोस को बाहर की तरफ खोल लेना और एडवांस करना है आपको हलासन। तो आपको अपने हाथों के सपोर्ट को हटा लेना है और अपने हाथों को इस तरह से टोस के पास लेके रखना है, ये बिना सपोर्ट के एडवांस हलासन। पूरा चिन लॉक लगता है इसमें, थायराइड को क्योर करने के लिए बहुत ही इफेक्टिव है। वेट लॉस के लिए, पेट पे, कमर पे जितना भी एक्स्ट्रा फैट है उसे बर्न करने के लिए बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव है हलासन। पैरों से रिलेटेड सभी प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए, और पीरियड से रिलेटेड प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए, इरेगुलर पीरियड्स को दूर करने के लिए, और साथ ही यूट्रस के लिए, ओवरी के लिए जितने भी ट्यूब्स ब्लॉक है उन्हें ओपन करने के लिए।
इस तरह से होल्ड करके रखिए, जितनी ज्यादा देर तक आप होल्ड कर सकते हैं। पूरा ब्लड का प्रेशर आपके फेस पे, आपके हेड पे आने लगता है, आपकी थायराइड ग्लैंड एक्टिवेट होने लगती है, आपका विशुद्धि चक्र एक्टिवेट होने लगता है। गले से रिलेटेड सभी प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए, फूड पाइप को क्लियर करने के लिए, हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक को क्लियर करने के लिए, थ्रोट इन्फेक्शन को दूर करने के लिए, किसी भी एलर्जी की प्रॉब्लम को दूर करने के लिए बहुत ही इफेक्टिव है। और फिर धीरे धीरे जब आप वापस आएंगे तो देखिए कैसे आना है। आपको वापस से अपने हाथों को इस तरह से सपोर्ट करके रखना है हिप्स पे, और धीरे धीरे आपको इस तरह से अपने बैकबोन को नीचे की तरफ लाना है, सपोर्ट करके रखना है, अपने पैरों को ऊपर उठाना है, धीरे धीरे हिप्स को मैट के पास लेके आना है, इस तरह से धीरे धीरे आराम से, बिना किसी जल्दबाजी के। और फिर अपने पैरों को धीरे धीरे नीचे लेके आना है। आप चाहें तो ऐसे बैंड करके भी ला सकते हैं सिंपल तरीके से। तो ये था हलासन। इसके बाद जो नेक्स्ट आसन है वो है भुजंगासन। तो आप पेट के बल आ जाइए, पेट के बल ले जाइए इस तरह से। मैंने आपको पहले भी बताया भुजंगासन बहुत ही इफेक्टिव होता है ब्रीदिंग से रिलेटेड प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए, लंग्स से रिलेटेड प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए। भुजंगासन में यदि आप बिगनर हैं तो आप अपने पैरों में हल्का सा गैप ले सकते हैं, और यदि आपको प्रैक्टिस है, आपकी बॉडी फ्लेक्सिबल है, तो आप अपने पैरों को मिला के रखिएगा, यानी कि पैर की एड़ियों को, पंजों को मिला के रखिएगा। तो आपको अपने दोनों हाथों के फिंगर्स को शोल्डर के हाइट पे रखना है, चिन को मैट से टच करके रखिए, और फिर अपनी एल्बोज को साइड में अपनी कमर से टच करके रखिए, और फिर ब्रीद इन करते हुए आपको अपनी नेक को, चेस्ट को, शोल्डर्स को उठाना है, इनहेल करके लंबी गहरी सांस भरते हुए नेवल तक, इस तरह से। और फिर ब्रीद इन करके होल्ड करके रखिए, जितनी ज्यादा देर तक आप होल्ड कर सकते हैं होल्ड कीजिए। जिन्हें बैक पेन रहता है उनके लिए भी बहुत ही इफेक्टिव है, शोल्डर्स की स्ट्रेंथ के लिए, हाथों की स्ट्रेंथ के लिए, थायराइड को क्योर करने के लिए, लंग्स रिलेटेड, ब्रीदिंग से रिलेटेड सभी प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए, सर्दी, खांसी, जुकाम, नजला की प्रॉब्लम को दूर करने के लिए, लंग्स को प्यूरिफाई करने के लिए, ऑक्सीजन के ज्यादा से ज्यादा कंजप्शन के लिए बहुत इफेक्टिव है, बैकबोन की फ्लेक्सिबिलिटी के लिए, पेट से संबंधित सभी प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए, साथ ही वेट लॉस के लिए बहुत इफेक्टिव है। एक बार फिर से करेंगे भुजंगासन, सर्पासन भी बोलते हैं, कोबरा पोज भी बोलते हैं इसे। इनहेल करते हुए 1 2 3, शोल्डर्स को रिलैक्स करके रखिएगा रखिएगा, 4 5 6 7 8 9 10, और फिर ब्रीद आउट करते हुए, एक्सेल करते धीरे धीरे वापस, और रिलैक्स कर लीजिए, लंबी गहरी सांस भर लीजिए। और इसके बाद धीरे से आराम से लेफ्ट करवट लेते हुए आपको बैठ जाना है। ओके, तो इसके बाद हम करते हैं भ्रामरी प्राणायाम 3 टाइम्स। वापस से पद्मासन में बैठ जाइए या सुखासन में बैठ जाइए, और अपने थंब के टिप से ईयर कैप को क्लोज करके रखेंगे, प्रेस करके रखेंगे, अपने इंडेक्स फिंगर को फॉरहेड पे रखेंगे, और तीनों फिंगर्स को मिला के आईज के ऊपर सॉफ्टली लंबी गहरी सांस भरेंगे, और फिर सांस को बाहर छोड़ते हुए आपको भंवरे की साउंड करनी है, बी की साउंड करनी है। और जब आप ऐसा करेंगे तो आपका पूरा ध्यान आपके आईब्रोज के मिडल में, थर्ड आई पर होना चाहिए। तो आइए स्टार्ट करते हैं भ्रामरी प्राणायाम 3 टाइम्स।
इसके बाद आप अपनी दोनों हथेलियों को रब कर लीजिए और इन पॉजिटिव हथेलियों को अपनी आईज पर, फेस पर और जहां कहीं भी आपको कोई पेन है वहां पे टच करा लीजिए इन पॉजिटिव हथेलियों को। और फिर अपनी हथेलियों को देखते हुए स्माइली फेस के साथ आईज को ओपन कर लीजिए। ओके, थैंक यू।